दोस्तों वन प्लस की तरफ से आने वाले स्मार्टफोन में एक और स्मार्टफोन को ऐड कर दिया गया है जिसका नाम होने वाला है वन प्लस 10R 5G फोन। दोस्तों यह फोन बहुत ज़्यादा कमाल का होने वाला है एंड कंपनी की तरफ से दावा किया जा रहा है कि यह फोन को आप सिर्फ और सिर्फ 17 मिनट के अंदर ही चार्ज कर सकते पूरा। तो क्या है इसका पूरी खासियत और इसके अंदर कौन सा प्रोसेसर का यूज़ किया गया है, कैसा इसका डिस्प्ले होने वाला है, सारा कुछ जानेंगे आज के इस वीडियो के अंदर। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर लें। दोस्तों वन प्लस 10R 5G स्मार्टफोन देश में 28 अप्रैल को वन प्लस नोट C2 लाइट के साथ लॉन्च होने के लिए तैयार है। दोस्तों अगर हम लोग इसके कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अगर जो यहाँ का हम लोग डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं पर 6.70 इंच का डिस्प्ले होने वाला है। अगर हम लोग फ्रंट कैमरा की बात करें तो यहाँ पर फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर रियर कैमरा जो है 50 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने को मिल जाएगा। अगर जो हम लोग इसका कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में और बात करते हैं, काफ़ी सारे अलग अलग वेरिएंट के साथ में देखने को मिल सकता है। दोस्तों वन प्लस ने एक प्रेस रिलीज के जरिए वन प्लस 10R 5G स्मार्टफोन में मीडियाटेक डायमेंसिटी 8100A में एक्स प्रोसेसर होने की बात कन्फर्म की है। दोस्तों वन प्लस 10R 5G पहला फ़ोन होगा जिसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 8100A में एक्स प्रोसेसर दिया जाएगा। दोस्तों इसमें प्रोसेसर की बात करें तो 2.85 GHz की मैक्सिमम क्लॉक स्पीड के साथ में आता है। इसे ARM मिली G610 MC6 GPU के साथ में इंटीग्रेट किया जाएगा। दोस्तों वन प्लस ने कहा है कि यह प्रोसेसर फ्रेश दर और बिजली की खपत को मेंटेन करते हुए वन प्लस 10R 5G को हैवी ग्राफिक गेम खेलने की इजाज़त देगा, यानी कि एक तरह से गेमिंग फ़ोन भी होने वाला है। दोस्तों याद रहे कि इससे पहले कंपनी ने वन प्लस नोट 2 5G स्मार्टफोन को कस्टमाइज मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 AI प्रोसेसर तक इस्तेमाल किया था। नए प्रोसेसर में ओरिजिनल डायमेंसिटी 8100 SoC का मुकाबले थोड़ा बदलाव हो सकते हैं। तो दोस्तों ये था कुछ इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में हम लोग बात किए। और अगर जो हम लोग इसमें कुछ बैटरी वगैरह की बात कर लें तो यहाँ पर जो है वो वन प्लस 10R 5G स्मार्टफोन में 150 वाट की सुपर हुक चार्जिंग तकनीक होगी जो कि 4500 mAh की बैटरी को सपोर्ट करेगा। इसके अलावा वन प्लस एस की लाइव इमोजी भी ऑनलाइन सामने आई है जो बताती है कि फ़ोन में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप होगा और यह फ़ोन 21 अप्रैल को चाइना में लाइव होने वाला है एंड 28 अप्रैल को भारत के अंदर जो भी लॉन्च हो जाएगा। तो ओवरऑल अगर जो हम लोग बात करें तो कंपनी ने ज़्यादा तो कुछ बताया नहीं इस मोबाइल के बारे में, लेकिन इतना जरूर बताया कि ये मोबाइल जो है वो एक बहुत ही जल्दी सुपर फास्ट चार्जिंग से चार्ज होने वाला स्मार्टफोन है एंड इसका जो प्रोसेसर है वो बहुत ज़्यादा दमदार है बाकी स्मार्टफोन के मुकाबले। तो क्या आप ये मोबाइल को लेना चाहोगे? कमेंट करके बताना और बताना कि क्या इसमें आपका कौन सा स्पेसिफिकेशन जो है वो अच्छा लगा।